अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मौलिज हर्बलिस्ट डॉक्टर महताब असलम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे खांसी, नज़ला और ज़ुकाम के बारे में और बुखार के बारे में। ऐसे लोग जो खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बुखार की वजह से परेशान रहते हैं, मौसम बदलता है तो मौसम की तब्दीली के साथ उनको गले में सोजश, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बुखार हो जाता है। गर्मी के बाद सर्दी आती है या सर्दी के बाद गर्मी का मौसम शुरू होता है तो उनको खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बुखार का मसला जो है वो बन जाता है। बरसात का मौसम मौसम जो है वो शुरू होता है तो उसके साथ ही ये जो उनको प्रॉब्लम है वो लाहक हो जाती है। तो ज़रा सी बदपरहेज़ी से उनको ये मसला जो है वो बन जाता है। तो इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं? इसके लिए बड़ा ज़बरदस्त किस्म का एक टोटका, एक नुस्खा पेश खिदमत है। सबसे पहले आपने मुलट्ठी लेनी है। मुलट्ठी, इसके बाद सौंफ और बनफशा, ये 3 चीज़ें हैं। मुलट्ठी, सौंफ और बनफशा, ये तीनों चीज़ें मुलट्ठी, सौंफ और बनफशा 50-50 ग्राम लेके इनको ग्राइंड कर लेना है। ग्राइंड करके इसका सफ़ूफ बना के तो आप रख लें। अगर कोई छोटा बच्चा है तो उसको आप आधा चाय का चम्मच सुबह, दोपहर और शाम पानी के साथ, अगर कोई बड़ा कोई फ़र्द है तो वो एक चाय वाला चम्मच सुबह, दोपहर और शाम को पानी के साथ इस्तेमाल करे। तो इसके इस्तेमाल से गले की सोजश, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बुखार का रहना जो मौसम की तब्दीली की वजह से लाहक होता है, छींकें आती हैं, इंशाअल्लाह इसके इस्तेमाल से बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसके साथ ही नाज़रीन आपसे इजाज़त चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम।